नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विप्लव है और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ईआर इंजीनियर। दोस्तों, एक कस्टमर ने मुझे एक एम्पलीफायर दिया है, देख पा रहे हैं। तो इसमें दोस्तों सब कुछ ऑन होता है और आवाज़ जो है फटी फटी हुई आ रही है और साउंड भी क्लियर नहीं है और साउंड भी पहले से कम हो चुकी है। तो इसको किस तरह से हम रिपेयरिंग करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों देख पा रहे हैं कि लाइट भी आ रहा है इसमें। ठीक है, और मैं स्पीकर का वायर भी लगा दिया हूँ। दोस्तों फुल साउंड भी मैं दे चुका हूँ, देख पा रहे हैं। क्योंकि दोस्तों साउंड बहुत ही कम है और उसका आवाज़ भी फटी फटी हुई आ रही है। तो हम इसको खोलेंगे दोस्तों कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, हमने फुल साउंड भी दे दिया, फिर भी साउंड कम है। तो दोस्तों इसको मैं धीरे धीरे से मैं खोल लूँगा। इसके अंदर जो पार्ट्स है उसको मैं चेकिंग करूँगा ये प्रॉब्लम किस में है। इसमें दोस्तों 2 आईसी लगी हुई होती है, 4440 का। दोस्तों देख पा रहे कि मैं खोल चुका हूँ। तो इसका जो वायरिंग है आप देख सकते हैं। यहाँ पे 2 आईसी लगा हुआ है 4440 का। तो इस आईसी का जो हीट सिंक है उसको मैं खोल लेता हूँ, स्क्रू ड्राइवर को खोल लेता हूँ। अब दोस्तों इसको मैं सर्किट को मैं चेक करूँगा कि हमारा शॉर्टिंग कहाँ पे है। तो मैंने एक मल्टीमीटर ले लिया है। अब दोस्तों चेकिंग करना है। दोस्तों कूल टेस्टिंग करना है, हॉट टेस्टिंग हमको नहीं करना है। कूल टेस्टिंग मतलब दोस्तों आपका जो डीसी कनेक्शन है उसको आपको निकाल देना है। ये देख पा रहे दोस्तों शॉर्टिंग है। अब इसका दूसरा वाला आईसी में आपको दिखा रहा हूँ 407 ओम, और इस आईसी में हमको 26 ओम दिखा रहा है। मतलब एक आईसी हमारा हाफ शॉर्ट है। हाफ शॉर्ट या फुल शॉर्ट ही बोल सकते हैं इसको। ठीक है, देख पा रहे हैं 26 ओम, और इस वाले पे हमको 402 ओम मिल रहा है। दोस्तों मीटर का जो प्लस प्रॉब है उसको आपको सर्किट के नेगेटिव पे रखना है और माइनस वाला जो है वो आईसी के वीसीसी पॉइंट पे रखना है और इसको चेकिंग करना है। दोस्तों जो इसका जो शॉर्टिंग है आईसी 4440 जो आईसी है उसको हम रिप्लेस करेंगे। इसके लिए दोस्तों हम ब्रश का यूज़ करेंगे और हीट देंगे और इसको हटाएंगे। तो
तो दोस्तों इसमें हम डी सोल्डर वाइट नहीं लेंगे, ठीक है। डी सोल्डर वाइट भी है मेरे पास, लेकिन मैं ब्रश से करूँगा। मैं जल्दबाजी से कर रहा हूँ, इसलिए दोस्तों मेरे पास पीसीबी होल्डर है। जल्दबाजी में आपको इसको रिमूव करके दिखा देता हूँ। दोस्तों मैं वीडियो लंबा हो रहा था, मैं इसको पॉज कर चुका था। तो इसको मैं ओपन कर चुका हूँ दोस्तों, देख पा रहे हैं इसका जो लेग है, आप देख पा रहे हैं। मैं एक नया आईसी ले लूँगा। डबल 4440 का। बाएं वाला ख़राब है दोस्तों, दाएं वाला सही वाला है, नया आईसी। देख पा रहे इसका नंबर भी 4440 है। तो मैं इसको पीसीबी के अंदर फिट करूँगा। फिट किस तरह से किया जाता है दोस्तों, देख पा रहे, आप देख के सीख सकते हैं। आपको एक बार चेकिंग कर लेना कि लेग सही सही बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। फिर आपको जो हीट सिंक भी लगाना है एक ही साथ में, और इसको स्क्रू ड्राइवर को फिक्स कर देना है। इस तरह से दोस्तों दोनों तरफ से आपको फिक्स कर देना है। दोस्तों हीट सिंक लगाना ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि जो हमारा 40 एम्पियर 60 एम्पियर का जो बैटरी होता है, उसमें एम्पियर बहुत ही ज़्यादा होता है, और एम्पियर ज़्यादा होने के कारण हमारा आईसी में बहुत ही हीट पड़ता है, और वो हीट को सहने के लिए हमको हीट सिंक देना पड़ता है। अगर हम हीट सिंक नहीं देंगे तो हम ज़्यादा दिन नहीं टिका सकते हमारे एम्पलीफायर को, बार बार ख़राब होता रहेगा। दोस्तों मैं अभी फिटिंग कर चुका हूँ, देख पा रहे हैं। अब इसको सोल्डिंग करना बाकी है। इनके लेग को अच्छे से सोल्डिंग कर देना है। यहाँ पे सबसे पहले जो लेग है हीट सिंक का, उसको आपको सबसे पहले सोल्डिंग करना है। दोस्तों आप इलेक्ट्रॉनिक्स में काम करेंगे तो आपको, अगर आपके पास अच्छा सोल्डिंग आयरन होना चाहिए। मेरे पास भी अच्छा सोल्डिंग आयरन है, फिर भी मैं 35 वाट का जो है लकड़ी वाला आयरन उसी से कर रहा हूँ, क्योंकि इससे ज़्यादा फास्ट होता है आईसी रिवॉल्व करना। एक एनसी वाला उसको मैं छोड़ दिया दोस्तों, और बहुत ही अच्छे से आपको सोल्डिंग करना है। एक भी लेग दूसरे लेग के साथ शॉर्टिंग ना हो, बहुत ही ध्यानपूर्वक लगाना है। अब दोस्तों इसको साफ करना है। आप पेट्रोल से साफ कर सकते हैं दोस्तों। पेट्रोल या थिनर कुछ भी लेके साफ कर सकते हैं।
दोस्तों हमारा 2 वायर छूट गया है, तो इसको मैं सोल्डिंग कर दूंगा। ध्यानपूर्वक, आपको आईसी में नॉलेज है तो तभी आपको ध्यानपूर्वक लगाना है, इनपुट देना है। इनपुट ग्राउंड और लेफ्ट राइट साउंड और राइट साइड साउंड ध्यानपूर्वक लगाना है। अब दोस्तों हम शॉर्टिंग चेक करेंगे। ये देख पा रहे हैं, नेगेटिव नेगेटिव पे शॉर्ट। दोनों नेगेटिव है दोस्तों। और इसका जो कैपेसिटर जो पॉइंट है उसमें हमको चेक करना है। देख पा रहे 500 से ऊपर होना चाहिए। हमारा नेगेटिव नेगेटिव पे रह गया। अब दोस्तों हम इसको फिटिंग करेंगे। डिस्प्ले बोर्ड के साथ फिटिंग कर देंगे दोस्तों। GF mode. तेरा ही नाम लिखा है मेरे। अब दोस्तों मैं इसको इनपुट देता हूँ। अब दोस्तों देख पाने कि हमारा जो साउंड है उसको क्लियर आ रहा है और साउंड भी पहले से बढ़ गया है। और हमने ज़्यादा साउंड भी नहीं दिया था वॉल्यूम। और जो आवाज़ आ रही थी कट कट के वो भी बंद है। मतलब हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है और हमारा एम्पलीफायर सही हो चुका है। दोस्तों इस तरह से आप देख के सीख सकते हैं कि इस तरह से फॉल्ट है तो आपको क्या चेंज करना है। आपको 4440 वाला जो आईसी है उसी का फॉल्ट ज़्यादातर होता है। ठीक है दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और एक लाइक कीजिए। सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कोई भी क्वेश्चन में कोई भी सवाल आप मेरे से पूछ भी सकते हैं, तो कमेंट करिए, मैं आपको कमेंट में जवाब दूंगा। धन्यवाद। प्लीज सब्सक्राइब।